ठीक है, लेवल है। बहराम वही बेच देते हैं। आशिक ओके सदर मेरा मतलब जिसमें बड़ी पे लगाते रहेगा जब तक जीरो मनी बैटरी है, जब तक पैसा है इस पे लगाते रहेगा। गाड़ी से ये भी बेचते दूसरी गाड़ी दे दे बदली 5 की नो मॉडल सारा मॉडल सी मुकार बेचता नहीं है बस है ये सीधी हमारा दुबई ऑटो तुम जा रहे हो गाड़ी पेंट करवाने करता हूँ। हम लेंगे जेन्युइन चीज चलो तो वो वाला टायर भी खुल रहा है, ग्रीस का डब्बा भी ये वाला ठीक है, वो वाला खत्म हुआ पड़ा। उस्ताद घुमा तो देख डुई आवाज करेंगे फिर ना। ये है वो तो सर दर्द करे दे सिला दो अब दिया अब दिया तो बेयरिंग हो गया। तो जो भी तो एक माल तेरी तो उन्हें नहीं आई अंदर, और आ गई तो अंदर ही। चलो ठीक है। पूरी फिर पा दो ना जो पा दो उतरे सही नहीं चल रहे हैं। चलो एक कार गिनूँ वापसी करा लूँ बस क्या होना क्या काले काले चलो ठीक है चलो ठीक है। कौन दानियाल कह रहे हैं, कहते हैं कि मॉडल है 90,000 का, फरासत का फ़ोन आया था शाम को, मैं क्या जैसे आप बोलते हैं मम्मा जाएगी तो लूँगा वरना नहीं लूँगा। तो बाद मोटरसाइकिल जब बहना पहना हो पैसे तो आए पहने 1,55,000 160 सामान भी मोटा मोटा
ਜੈਨਵਨ ਹੋਵਨ ਜੈਨੂਨ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੇ ਸਾਜੀ ਜੈਨਵਨ ਹੋਵੇ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜੈਨਵਨ ਜੈਨੂਨ ਕਰਕੇ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬੱਕਰੇ ਦੇ ਰਹਿ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਕੰਮ ਉਸਤਾਦ ਖਲੀਲ ਉਸਤਾਦ ਖਲੀਲ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੁਕਾਨ ਹੁੰਦੀ ਖਾਨਪੁਰ ਦੇ ਖਾਨਪੁਰ ਦੇ ਕੋਨ ਆਉਡੇ ਥੋੜੀ ਹੈ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਹੈ तो अपना चौक पठानिस्तान वाले पासे ਤੁਰਕਮੇਨਿਸਤਾਨ ਸਹੀ ਸਹੀ ਉਹਦੇ ਵਜ਼ੀਰ ਦੇ ਅੱਬੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਇਹਦਾ ਨਹੀਂ ਖਤਮ अगो देख शीशे दे कांजू लिखिया पी पहले कल जुम्मे वाले ए लिखिया पी कांजू ये जड़ा ताज बनया बने था मैं ताज वो भी पास होंडे कांजू लिखिया पी जरा तो कहना पी ना ताज मोन कितने दी करे तेरे क्यों नहीं भाई 1500 लूट पड़ गई है ये खड़ी ये जिन्नातुल मखलूकात इनके कार का मायूस नहीं करना कैश गाड़ी के व्हील बेरिंग में इशू था वो कराया सेट इसके अलावा गाड़ी अगली सारी टूटी हुई थी तो पीछे आपने क्लिप में देखा है तो ये काम कराया इसका अभी इसकी सर्विस कराते हैं पुराना पंपर लिया है मैंने लिप बनाने की बस ये काम था हमारा पैकेज ही नहीं है You are right. पीछे से ले जा तुम क्यों खड़े बड़ी गाड़ियों में तुमको चलो मैदान चाची खिंचाई दे रही है शायद ये भी चेक करा तो जाएंगे यहाँ बैलेंस क्या
व्हील अलाइनमेंट यहाँ पे आया करें, ये बहुत अच्छे करते हैं। इनका प्राइस भी माकूल अच्छी होती है। really soft. Very यार पार्किंग तो चलाओ, पार्किंग लाइट। ऐसे बस ठीक है, बंद कर लो। करते ना सुनो। घुसाने से निकलोगे, ऐसे थोड़ी निकलोगे। आराम आराम से घुसा ना बंदा, फौरन ही ना घुसे। घुसा दो, ले जाओ। पीछे से जमा। चलो भाई, कैसे इशू? मुझे लगा शर्मा जी ठीक ठाक लगे। मैंने कहा आईफोन पकड़ा हुआ है। नया लिए? हाँ, मुझे लगा आईफोन है।